प्रशांत जी, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं प्यार भरी शायरी। तो चलिए प्रशांत जी, आपके लिए शायरी स्टार्ट करते हैं। खूबसूरत होते हैं वो पल जब पलकों में आपके सपने होते हैं। खूबसूरत होते हैं वो पल जब पलकों में आपके सपने होते हैं। चाहे जितने भी दूर रहे, चाहे जितने भी दूर रहे, पर अपने तो अपने होते हैं, पर अपने तो अपने होते हैं प्रशांत जी।